हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल स्टडी पॉइंट। तो गाइस, पिछले कुछ दिनों में जो जेओए 939 पोस्ट कोड का जो रिटन एग्जाम हुआ, तो उसमें भी पुलिस एग्जाम की तरह आसार लगाए जा रहे थे कि इसका भी जो पेपर है वो लीक हुआ है, तो उसको भी रद्द करवाने के ऊपर जो मांग चल रही थी और उसके ऊपर विचार चल रहा था। लेकिन अब जो एसआईटी की टीम है, उन्होंने इस एग्जाम को क्लीन चिट दे दी है कि इसका कोई भी पेपर लीक नहीं हुआ था। तो उसी के ऊपर हम इस वीडियो में देखेंगे। तो अगर हम इस पूरे मामले को पढ़ें तो चयन आयोग के सचिव डॉक्टर जितेंद्र कंवर ने कहा कि एसआईटी की रिपोर्ट में पेपर लीक होने की पुष्टि नहीं हुई है। केवल 10 लोगों के नकल के मामले में उनकी उम्मीदवारी रद्द की गई है। तो जो केवल 10 लोग थे जिनको पकड़ा गया है नकल मारते इसमें, तो उनकी जो उम्मीदवारी है उसको रद्द किया गया है। और जो पेपर को लीक होने की जो बात थी, वो उसमें कोई भी पुष्टि नहीं हुई है, वो सरासर झूठ है। तो ये कहा गया है एसआईटी रिपोर्ट में। तो जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट आईटी भर्ती की लिखित परीक्षा का पेपर लीक नहीं हुआ है। पुलिस की विशेष जांच टीम ने इस मामले में हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग को क्लीन चिट दे दी है। एसआईटी ने जांच रिपोर्ट प्रदेश सरकार और चयन आयोग को भी भेज दी है। क्लीन चिट मिलने के बाद चयन आयोग लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित करने की तैयारी में जुट गया है। तो जो अब पोस्ट कोड 939 जेओए का रिजल्ट है, वो भी जल्दी ही आ सकता है। गौर हो कि पोस्ट कोड 939 की तहत जेओए आईटी के 300 पदों की भर्ती की प्रक्रिया चल रही है। बीते 24 अप्रैल को इन पदों को भरने के लिए लिखित परीक्षा हुई थी, जिसमें 1,18,000 अभ्यर्थियों से 68,000 की परीक्षा दी थी। तो जो टोटल 1,18,000 लोगों ने इस पेपर को भरा था और उसमें से 68,000 लोगों ने परीक्षा दी थी। तो परीक्षा के दौरान मंडी जिले के सुंदरनगर, बल्ह और ऊना में परीक्षा केंद्र में नकल के 3 मामले सामने आए थे। इस पर आयोग ने तीनों अभ्यर्थियों के खिलाफ पुलिस में केस दर्ज करवाने के साथ ही उनकी जो उम्मीदवारी है उसे भी रद्द कर दिया था। तो इसके बाद कर्मचारी चयन आयोग ने पुलिस अधीक्षक मंडी को रिमाइंडर भेजकर शीघ्र इस मामले की स्टेटस रिपोर्ट देने को कहा था, ताकि आयोग जेओए भर्ती मामले में उचित निर्णय ले पाए। 11 मई को जेओए भर्ती मामले में प्रदेश कार्मिक विभाग के प्रधान सचिव प्रबोध सक्सेना की अध्यक्षता में एक महत्वपूर्ण बैठक हुई। उधर चयन आयोग के सचिव डॉक्टर जितेंद्र कंवर ने कहा कि एसआईटी की रिपोर्ट में पेपर लीक होने की पुष्टि नहीं हुई है। केवल 10 लोगों के खिलाफ नकल की बात सामने आई है और उनकी जो उम्मीदवारी है वो भी रद्द कर दी गई है। 3 लोगों के खिलाफ पुलिस ने में मामला दर्ज किया है। उन्होंने कहा कि सरकार से परिणाम को घोषित करने की मंजूरी मिल गई है। तो गाइस, जो जे 939 पोस्ट कोड का जेओए रिटन एग्जाम है, इसका जो अब रिजल्ट है वो भी जल्दी ही आपको देखने को मिल जाएगा। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।